राम राम दोस्तों। मैं कल आपको कोई वीडियो नहीं दिखा पाया क्योंकि थोड़ा स्वास्थ्य ठीक नहीं है। आजकल गांव में बुखार, खांसी, जुकाम इस तरह का वो चल रहा है कि मतलब लोग बीमार हैं अधिकतर। और मैं सोचता हूँ कि आप लोग स्वस्थ रहें, मस्त रहें और ख़ासकर गर्म पानी पिएं क्योंकि आजकल मौसम बदल रहा है और इस बीमारी से बचें। धन्यवाद। एक कार्य चल रहा मन्ने के संबंधित, तो यहाँ पर मिस्त्री जी काम कर रहे हैं। मिस्त्री जी काम वाल का गए जगह डबल हाँ नहीं। अच्छा, बहुत बढ़िया काम चल रहा है यहाँ पर मन्ने से। इस तरह से मन्ने का चलता है और ये है हमारा गाँव और ये गाँव का नज़ारा सामने से सामने वाला गाँव। और ये हमारे यहाँ बड़े लंबे और ये है हमारा दीदार कोठा और ये मन्ने का में काम कर रहे हैं। इस तरह से हाजिरी का इंतजार करते हैं लोग।